National University Student Skill Development, that is NUSSD program, is a unique initiative on skill development designed and undertaken by TISS. The program was launched in August 2013 in collaboration with Ministry of Youth Affairs and Sports to enable graduating youths from underprivileged background and backward regions of the country. मेरा नाम विकास कुमार है, मैं जीडी मेमोरियल कॉलेज में पढ़ता हूँ, बीकॉम फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हूँ। I'm Divya Kumawat. My name is Shobha Parjapat and I am a student of NUSSD program and I am doing foundation course. I'm currently pursuing BBA from GD Memorial College. Along with that, I'm doing a foundation course with NUSSD and TIS. Till now, we have taught 5 subjects, which are YLPS, which is designed by TISS Mumbai. Next is our digital literacy, which is designed by TIFR Mumbai. Next is legal literacy, which is designed by NLU Odisha. And then English communication, which is designed by IFLU Hyderabad. And then next is financial literacy, which is designed by VSE Institute. All of them subjects were very beneficial for us. Unemployment among youth is one of the biggest problems facing India, if not the biggest problem facing India. As we all know, more than half the population of countries under the age of 25 and many of them are unemployable. As we all know, the existing education system is not up to the mark. So I've been researching on the issue of the existing gap in education, how the skilling programs can bridge this gap. And I'm very proud to say that I've been associated with NUSSD for the past few weeks. And I would say that NUSSD has a lot of benefits. My main purpose of joining this is to improve my skills. पहले मुझे बहुत स्टेज फियर था, बट अब इससे मेरा स्टेज फियर पूरा कम हो चुका है. बहुत कुछ नई चीज़ें मैंने सीखी है, कैसे इंटरेक्ट करते हैं, कैसे मतलब जनों से कम्युनिकेट कर सकते हैं इजीली, और टीचिंग स्ट्रेटजी जो है वो बहुत यूनिक है, बहुत अच्छी है. यहाँ पे जिस तरह से टीचर्स पढ़ाते हैं हमें, सब मतलब फुल इंजॉय करके बच्चे यहाँ पे पढ़ते हैं. जीडी मेमोरियल कॉलेज इज लकी एनफ टू हैव अ सेंटर फॉर टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंस एंड दे आर रनिंग द कोर्सेज ऑन स्किल डेवलपमेंट. आई थिंक वॉट एवर वी आर प्रोवाइडिंग इन बीकॉम बीएससी एंड बीए कोर्सेज दैट इज एज पर यूनिवर्सिटी सिलेबस. We cannot go beyond that syllabus. Whereas I think for employment point of view, communication skill and digital literacy, these two skill is must. 2016 with the 90 students, and in 2018 we are having 86 students. The foundation course have been completed for 3 batches and the first domain is almost on completion. Yesterday they have gone for a visit at the very first hospital. And in few days, this first domain will be completed and second domain will start. Tata Institute of Social Science is providing a valuable service to the students. So they have joined this course, they are lucky, and I advise them to advocate for this course to those students who have not still joined, and they should explain what benefit they are getting out of this course.
it is just in 1000 rupees, that is the fees of this institute, and that is very, very nominal amount. And the other colleges and other students who have still thinking that we should join or not, I recommend they must join this course and they take the advantage of this course. I'm Khushbu Choudhary. I'm studying in BSc second year. I'm also part of NUSSD. My name is Varalika Har. My name is Nitu Soni. My name is Neha Parihar. I study in BSc second year from GD Memorial College. I'm pursuing domain first in hospital service management. What inspired me most to join Tata Institute course was it gives exposure in many fields, that is from to history, from learning computers. Because of this course, I have attained self-confidence and developed clear vision, which gives me a self-confidence to express my views and points very clearly. Because of this course, I have acknowledged myself. I know my pros and cons. I could work on myself and make a better version of myself. What I really like about this course is it is very practical based and it is designed according to real lifestyles of the people. It gives us opportunity and make us experienced man to tackle any situation in life. Thank you. I am Ankur Khanna, assistant professor in GD Memorial College. मैं NUSSD प्रोग्राम में डिजिटल लिटरेसी का ट्रेनर हूँ। हेलो एवरीवन, मेरा नाम अभिषेक प्लासिया है, असिस्टेंट प्रोफेसर फ्रॉम जीडी मेमोरियल कॉलेज एंड आल्सो NUSSD टाटा कोऑर्डिनेटर। टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंस द्वारा संचालित NUSSD प्रोग्राम में मैं लीगल लिटरेसी और वर्किंग विद कम्युनिटी का ट्रेनर हूँ। गुड मॉर्निंग एवरीवन, दिस इज मोहम्मद जुनैद टाक, आई एम मोटिवेशनल स्पीकर, लाइफ कोच एंड कम्युनिकेशन कोच। मेरा नाम डॉक्टर गजेंद्र है, मैं एक डेंटिस्ट हूँ और हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेटर भी हूँ। मैंने डिप्लोमा इन हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेटर फ्रॉम अपोलो हॉस्पिटल किया है। मैं NUSSD में हॉस्पिटल सर्विस मैनेजमेंट का ट्रेनर हूँ। हाय, गुड मॉर्निंग, आई एम डॉक्टर रंजीता भंडारी। व्हेन आई सॉ दैट कोर्स एंड बेसिकली फॉर द स्टूडेंट्स, आई जस्ट थॉट इट्स अ वेरी नाइस कोर्स विद अ इकोनॉमिकल रेट। पर्टिकुलर कोर्स जो अभी हम एट प्रेजेंट अभी रनिंग कर रहे हैं कॉलेजेस में, वो है हॉस्पिटल सर्विस मैनेजमेंट। इससे बच्चों को इतना ज़्यादा एवरग्रीन मैनेजमेंट प्लस आपकी अपॉर्चुनिटीज, सक्सेस ऑफ लाइफ इतनी अच्छी और इजी इकोनॉमिकल रेट में मिल रहा है बच्चों को। हॉस्पिटल में ऐसा वर्क प्रोफाइल क्या होता है, बट नॉर्मली अपन देखें तो आजकल का एवरग्रीन जो सेक्टर है, दैट इज़ अ हॉस्पिटलिटी सर्विस मैनेजमेंट। इस कोर्स के करने के बाद बच्चों के पास बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज मिलती है, बिकॉज वी नो टुडे लाइफ BA, BCom, BSc इज नॉट इनफ। आपको कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा अपने अंदर करिकुलम वटाइल को डालना पड़ता है, जिससे कि आप जॉब अपॉर्चुनिटीज के लिए रेडी हो सके। हॉस्पिटल सर्विस मैनेजमेंट में विच आई एम नॉट टीचिंग अ मॉडल इज योर HRM, ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट, अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट फॉर द स्टूडेंट्स, बिकॉज आपको किस तरीके से वर्क करना है, क्या एनवायरमेंट होगा, आपका बिहेवियर क्या होना चाहिए, एटीट्यूड क्या होना चाहिए, एथिक्स क्या होने चाहिए, ये सब चीज़ें हम आपको इस कोर्स में समझाते हैं। इसके बाद बच्चा हॉस्पिटल सर्विस मैनेजमेंट में एन नंबर्स ऑफ जॉब प्रोफाइल के लिए रेडी होता है। अगर हम ऐसे कोर्सेज करते हैं जो बहुत ही शॉर्ट टर्म कोर्सेज होते हैं, जिससे हमें जॉब मिलने की श्योरिटी होती है, उससे बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है, प्लस जॉब अपॉर्चुनिटीज मिलती है, आपको आगे से आगे ग्रोथ मिलती है, और ये बच्चों के लिए बहुत ही बेनिफिट आउट है। तरीके से आप इतने अच्छे इंस्टीट्यूट से ज्वाइन अप हुए हो, जैसे फॉर एग्जाम्पल टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंस, इट्स रियली अमेजिंग इंस्टीट्यूट। थैंक यू टाटा ट्रस्ट फॉर गिविंग अस अपॉर्चुनिटी। मेरे को इसमें सबसे ज्यादा अच्छा लिटिल लेगेसी लगा है, क्योंकि आज हमें लोगों को जागरूक होने की जरूरत है। उसमें हम जो सबसे ज्यादा राइट टू इंफॉर्मेशन के तहत हम देश के हर किसी भी जगह, हर किसी भी चीज़ की इन्फॉर्मेशन मांग सकते हैं। डिजिटल लिटरेसी, इसके अंदर हमने बहुत इंजॉय किया, और डिजिटल लिटरेसी के अंदर हमें बहुत सारी यूनिक चीज़ें सीखने को मिली। इसके अंदर हमने फोटो एडिटिंग सीखा, विजिटिंग कार्ड सीखा, पोस्टर बनाना सीखा। लीगल लिटरेसी सब्जेक्ट में 22 तरह के कानून हम पढ़ाते हैं, जिसमें सूचना का अधिकार अधिनियम, शिक्षा का अधिकार, लैंड से संबंधित कानून, रोड एक्सीडेंट से संबंधित कानून, बहुत सारे अनेक कानून हम विद्यार्थियों को पढ़ाते हैं। मुझे लगता है कि ये जो प्रोग्राम है NUSSD का, जो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स के लिए है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आज के टाइम में एक कॉलेज के अंदर जो बच्चा पढ़ता है, ठीक है, उसके पास मार्क्स है, उसके पास डिग्रीज है, उसके पास सर्टिफिकेट्स है, बट ही और शी इज़ नॉट हैविंग द नेसेसरी स्किल्स। वो स्किल्स, फॉर एग्जाम्पल, अगर वो इंटरव्यू के लिए जाएगा तो वो इंटरव्यू में हाउ टू प्रेजेंट हिमसेल्फ इन द इंटरव्यू, तो वो चीज़ उसको कॉलेज में नहीं सिखाई जाती है। तो ये NUSSD का जो प्रोग्राम है, इसमें YLPS में, इंग्लिश कम्युनिकेशन में, वी ऑल्सो टीच देम दैट हाउ टू प्रेजेंट योर सेल्फ इन इंटरव्यूज। दूसरा, ओवरऑल आपकी स्ट्रेंथ क्या है, वॉट यू आर गुड एट, वॉट यू आर नॉट गुड एट, तो ये सब सारी जो चीज़ें हैं वो NUSSD के इस कोर्स के अंदर सिखाई जाती है। नाउ ए डेज
having degrees and marks and grades is not enough to get a job. To get a job, you need to have skills. You need to have knowledge, you need to have corporate etiquettes, you need to have a professional behavior. So, while PS, we give them leadership ki training, we give them communication skill ki training, we give them presentation skills ki training. So, digital literacy mein open source pe kaafi zor diya gaya aur open source softwares ke through students ko sikhane ki koshish kari gayi hai. Inme jahan baat kare open source mein to video editing, audio editing, image editing aur isi ke sath sath unhein live kahin situations par jaakar aur unhein kaise technology ko use karna hai ye bhi digital literacy mein sikhaya gaya. Digital literacy ke andar kaafi softwares aise hain jo freely use karne ke liye kyunki wo open source hai. कोई भी इजीली उन्हें डाउनलोड कर सकता है. ऑल ओवर इंडिया में देखा जाए तो लिटरेसी का रेशियो बहुत अच्छा है. काफ़ी स्टूडेंट्स हैं ग्रेजुएट मिलेंगे, लेकिन जितने भी स्टूडेंट्स हमें मिलते हैं सब ग्रेजुएट डिग्री होल्डर हैं, कोई स्किल होल्डर नहीं है. तो थैंक्स टू NUSSD जिन्होंने ये स्किल डेवलपमेंट का प्रोग्राम स्टार्ट किया, जिसकी वजह से अगर देखा जाए तो आज की तारीख में जो स्टूडेंट है वो लिटरेट है, उसके साथ में स्किल डेवलप्ड भी है. हमारे यहाँ पे कोर्स टाटा इंस्टीट्यूट के द्वारा NUSSD का 3 सालों से चल रहा है. यहाँ पे कोर्स के अंदर बहुत सारे स्टूडेंट ने बढ़ चढ़ कर पार्ट लिया. जैसे हमारे यहाँ से बच्चे जो सेकेंड ईयर के अंदर थे डोमेन कोर्स में, वो लोग HDFC के अंदर या दूसरे बैंक्स के अंदर जाके उन्होंने इंटर्नशिप करी, उन्होंने सीखा कि कामकाज कैसे होता है, जो कि शायद एक कॉलेज अपने लेवल पर प्रोवाइड नहीं करवा सकता, या उनको उनके लिए MBA टाइप के बड़े कोर्सेज करने पड़ते हैं. तो कुल मिला के कहा जाए ये ओवरऑल बहुत अच्छा कोर्स है. हमारे कॉलेज को तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ इससे, बच्चों को उससे भी ज़्यादा बेनिफिट हुआ इससे. प्लस ये है कि ये कोर्स चलता रहना चाहिए, ऐसे कोर्सेज और आने चाहिए. तो मैं ये कहना चाहूँगा टाटा वालों को बहुत बहुत धन्यवाद कि हमको हमारे कॉलेज के अंदर ये कोर्स वो लेकर आए और हमको बहुत ज़्यादा बच्चों को डेवलप करने का मौका और दिया. पूरे GD परिवार की तरफ से टाटा को बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू.